वेलकम टू व्लॉग्स वर्ल्ड वन। आज फिर मैं आपके लिए एक इंतहाई ही शानदार वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो में आप ऐसे ऐसे मनाज़र देखेंगे जो आपने शायद ही ज़िंदगी में देखे हों। और इस वक्त जो है वो मैं आज मेरी मुकम्मल वीडियो क्रूज़ शिप के अंदर की है और आपको सारे इनसाइड के मनाज़र दिखाऊंगा। आज की जो वीडियो है वो बिल्कुल स्किप ना करें और सारी वॉच करें। और इतनी खूबसूरत और शानदार चीज़ें आपने कभी नहीं देखी होंगी। जैसा कि आप जानते हैं कि ये एक क्रूज़ शिप है और मैं बिल्कुल इसके अंदर वाले हिस्से में इस वक्त मौजूद हूँ। जो ये मनाज़र आप जो है वो मुलाहिज़ा कर रहे हैं वो समंदर के अंदर हैं बिल्कुल। और जो ओशियन है उसके अंदर हमारा क्रूज़ शिप जो है वो अब सफ़र कर रहा है, जहाँ पर हम हमारी आगे जो भी मंजिल है उसके बारे में भी मैं बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आप जो है इन मनाज़र को एंजॉय करें जो कि इनसाइड शिप के हैं। और इसकी खूबसूरती का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि ये देखें, ऐसे लग रहा है जैसे कोई बड़ी ही प्यारी टूरिस्ट प्लेस है या कि कोई शॉपिंग सेंटर है। हालांकि ये एक क्रूज़ शिप है जिसके अंदर के ये मनाज़र आप जो है वो देख सकते हैं। ये राइट साइड पर स्पा की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप थक जाएं या कोई जो है आपको ज़रूरत पड़े स्पा की तो यहाँ पर वो भी अवेलेबल है। और यहाँ पर जो ये स्पा का एरिया है वो भी काफ़ी बड़ा है और काफ़ी तादाद में सैलान वगैरह भी मौजूद हैं। और आप देख सकते हैं कि ये अंदर के मनाज़र कितने खूबसूरत और दिलकश नज़र आ रहे हैं। आपको महसूस ही नहीं हो रहा होगा कि ये क्रूज़ शिप के अंदर के मनाज़र हैं। ये बैठने के लिए स्पेशल जगह बनाई गई है कि आप जिस वक्त चाहें आप यहाँ पर बैठ सकते हैं और इस खूबसूरती को जो है वो एंजॉय कर सकते हैं। आप सब ने मुझे कमेंट्स में भी बताना है, क्या कभी इतना प्यारा क्रूज़ शिप आपने अंदर से देखा है। ये डोर जो है ये यहाँ पर आप देखें सारा जो है टच का सिस्टम है। आप टच स्क्रीन को क्लिक करते हैं और आप जो है इसके डोर ओपन हो जाते हैं। आप ये देखें कि थोड़ा सा यहाँ से आप समंदर का व्यू भी देख सकते हैं। वहाँ से जो है ये एक और शिप था उसकी मैंने जो है वो थोड़ी सी कि ये देखें पानी इस वक्त नाइट के इतने लेट नाइट है और पानी का मंज़र कितना ही खूबसूरत और दिलकश मंज़र पेश कर रहा है। ये देखें कितना प्यारा खूबसूरत ये शिप है। अब ये मैं दोबारा अंदर आया हूँ और आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं ये अंदर के मनाज़र। और ये वही जगह थी जिससे मैं एंटर हुआ बाहर जाने के लिए। तो मैंने सोचा कि आपको जो है वो थोड़ा सा नाइट का व्यू भी शो करा दूँ, जो बाहर पानी का इस वक्त का मंज़र है, ताकि आप उसको भी इंजॉय कर सकें। ये देखें ये एक सैलून है। आप जो है अगर आपने कोई हेयर कट वगैरह लेना हो या कोई भी ब्यूटी का तो यहाँ पर ये सहूलत भी मौजूद है। और यहाँ से ये स्टेयर्स जाती हैं ऊपर की तरफ। इस वक्त जो है वो मैं ये 7th फ्लोर जो 7वां फ्लोर है क्रूज़ शिप का उसके ऊपर जो है वो मौजूद हूँ। और अभी ये इसकी ये देखें ये अभी हम नेक्स्ट मूव हुए हैं तो आप देखते जाएं कि आगे क्या क्या और खूबसूरत चीज़ें जो है वो आती हैं। और एक और चीज़ आप नोट करें कि यहाँ का जो फ्लोर है उसका देखें कितना प्यारा खूबसूरत कलर है। जो इसका फ्लोर का डिज़ाइन है, इसके वॉल्स के डिज़ाइन चेक करें, इनके डोर्स के डिज़ाइन चेक करें। और यहाँ पर आप जो है वो देख सकते हैं कि बिलियर्ड वगैरह आपने खेलना हो, स्नूकर वगैरह, तो यहाँ पर आप जो है वो खेल सकते हैं। तकरीबन हर किस्म की इंटरटेनमेंट जो है वो इस क्रूज़ शिप के अंदर जो है वो मौजूद है। अभी इधर काफ़ी लेट नाइट है तो इसलिए जो है यहाँ पर रश कम है, नहीं तो बहुत ज़्यादा जो है वो रश हो जाता है। जिसकी वजह से मैंने सोचा कि अभी ये बेस्ट टाइम है कि मैं यहाँ पर जो है वो
वीडियो को शूट कर लूँ। ये एक जब है बच्चों की जो है वो गेम भी रखी गई है। अगर आप बिलियर्ड खेल रहे हो तो कोई बच्चा आपके साथ हो तो वो गेम जो है वगैरह खेल ले। और इस एरिए को भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर बड़ा खूबसूरत और प्यारा जो है वो टीवी भी लगाया गया है। आप जो है यहाँ पर बैठें और जो है वो साथ टीवी को भी इंजॉय करें। और इसकी वॉल्स और रूफ के जो है वो डिज़ाइन भी चेक करें। ये जो है वो कितना प्यारा और खूबसूरत है। ये अब हम एक और साइड पर आए हैं, इसका लेआउट भी चेक करें। और मुझे हर एक चीज़ के बारे में आपने कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि कैसे कैसे ये मनाज़र हैं और क्या आपने कभी ऐसे खूबसूरत मनाज़र देखे हैं। ये देखें, आपने पहले देखा कि जो बाहर है इतनी लेट नाइट है और अभी इधर जो है वो ऐसे लग रहा है कि जैसे एक दिन का टाइम है, हालांकि इस वक्त नाइट के काफ़ी जो है वो लेट टाइम है। और यहाँ पर जो है एक और एरिया है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आप जो है वो बैठने के लिए भी काफ़ी जगह मौजूद है और खाने पीने की चीज़ें भी आप यहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। आप यकीन करें, मेरी जो लाइफ की सबसे खूबसूरत वीडियो है वो यही है कि आप देख सकें कि हम इतनी लेट नाइट पानी में और समंदर में, और ये मनाज़र आपको जो है वो आप कभी भी नहीं देखने को मिलेंगे। और मेरे लिए भी ये बहुत ही सरप्राइजिंग और खूबसूरत मूवमेंट हैं। ये एक ज्वेलरी शॉप है, यहाँ से आप जो है वो ज्वेलरी वगैरह अगर आपने बाय करनी हो तो वो भी आप ले सकते हैं। तकरीबन जो है वो हर किस्म की जो शॉप है, आप अगर आपने शॉपिंग करनी हो क्रूज़ शिप के अंदर तो आप कर सकते हैं। ये ज्वेलरी आप देख सकते हैं, इंतहाई ही खूबसूरत और प्यारी ज्वेलरी की सहूलत भी यहाँ पर मौजूद है। और मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इस शिप में जो है इस वक्त तकरीबन 7000 पीपल जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं। चूँकि इस वक्त लेट नाइट है और ज़्यादातर लोग जो हैं वो अब अपने रूम्स में आराम कर रहे हैं। ये एक और जो है वो शॉप है और हर जो शॉप है उसका एक अपना ही खूबसूरत और प्यारा सा डिज़ाइन है। ये क्रूज़ शिप इतना बड़ा है कि इसकी जो इनसाइड की जो वीडियो है वो एक दिन में जो है वो कंप्लीट करना बहुत ही मुश्किल है। तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि 1, 2 या 3 पार्ट्स के अंदर इस क्रूज़ शिप के जो हैं वो सारे मनाज़र इनसाइड के मैं आपको दिखा सकूं। और यहाँ पर तकरीबन जो है वो 24 आवर खाने की भी सहूलत मौजूद होती है। आप जब चाहें जिस वक्त चाहें आप जो है वो खाना भी ले सकते हैं। लेकिन जो इनके अपने टाइम्स हैं, जो रूम में ये खाना हमें देते हैं, वो एक सुबह ब्रेकफास्ट आता है, फिर लंच आता है और फिर डिनर आता है। उसके अलावा हमने अगर कोई भी चीज़ यहाँ से खानी हो, लेनी हो तो हम किसी वक्त भी यहाँ पर जो है वो अपने रूम से भी ऑर्डर कर सकते हैं, या इस शिप के अंदर काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है वो रेस्टोरेंट भी मौजूद हैं। अगर हमारा दिल करे तो हम रेस्टोरेंट पर जाकर भी खा सकते हैं। लेकिन मैं तो ज़्यादा रेस्टोरेंट पर ही जाता हूँ, क्योंकि एक तो जो है काफ़ी खूबसूरत होता है, आप आराम से बैठ के जो है वो एंजॉय कर सकते हैं। इस शिप को जो है वो बनाने में इस कंपनी की $1 बिलियन मिलियन इतना ज़्यादा जो है वो एक्सपेंस आया है। आप देख सकते हैं कि इतना महंगा तरीन शिप ये बना है। और यहाँ पर जो है वो क्लीनिंग का निज़ाम ऐसा है कि आप भी देखकर हैरान रह जाएंगे। अभी लेट नाइट है और अभी जो है वो यहाँ पर जो है वो ये भी आगे आपने देखा कि सफाई कर रहा है कोई, तो यहाँ पर जो है वो सफाई का इतना ख़ास ख्याल रखा गया है कि हर वक्त जो है यहाँ पर आपको जो है इनका फ्लोर और इनका हर चीज़ चमकती हुई ही नज़र आएगी। जिस एरिया में इस वक्त मैं मौजूद हूँ ये सारा जो है रेस्टोरेंट का एरिया है। आप यहाँ पर जो है वो फूड लेकर जो है वो एंजॉय जो है कर सकते हैं।
اور اس فلور پر جو ہے وہ کافی جو ہے وہ شاپس بھی موجود ہیں، سیم جو مختلف قسم کی شاپس ہیں ہر فلور پر، جو اس کے جتنے بھی فلور ہیں ہر فلور پر جو ہے وہ آپ کو ڈیفرنٹ ٹائپ کی جو ہے وہ شاپس ملیں گی، جس میں جو ہے وہ جیولری شاپ بھی ہے، کپڑے وغیرہ کی شرٹس وغیرہ بھی آپ نے لینی ہو وہ بھی شاپ ہے، فلاورز کی بھی شاپس ہیں، اور تقریباً جو ہے وہ ہر قسم کی شاپ آپ جہاں پر جو ہے وہ موجود ہے۔ اور جہاں پر جو ہے یہ انہوں نے بہت ہی یہ پیارا ایک کرسمس کا ٹری بھی بنایا ہوا ہے، جو کہ ہر وقت جو ہے وہ چمکتا رہتا ہے اور کافی خوبصورت اور دلکش جو ہے وہ منظر پیش کرتا رہتا ہے۔ اگر آپ نے اس کروز شپ کی جو پچھلی میری ویڈیوز ہیں وہ نہیں دیکھی تو وہ بھی میرے چینل پر جا کر ضرور دیکھیں۔ میں پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا جو ٹور تھا یہ سٹارٹ ہوا تھا فلوریڈا میامی سے، اور اس کے بعد جو ہے ہم ناسا بہاماس گئے، پورٹو ریکو گئے، سینٹ تھامس گئے، اور اب ہم ڈومینیکن ریپبلک سے ایک اور جگہ پر جا رہے ہیں، اور وہ بھی میں آپ کو جو ہے جب وہاں پہنچیں گے تو اس کے بارے میں بھی میں سارا بتاؤں گا اور آپ کو کافی شاندار مناظر دکھاؤں گا۔ میری جو آنے والی ویڈیو ہے وہ اس سے بھی خوبصورت ہوگی، جب آپ دیکھیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ اسی لیے میری ہر ویڈیو جو ہے وہ ایک سے بڑھ کر ایک آ رہی ہے، اور جو میری ٹمارو کی کل کی ویڈیو آئے گی اس کو بھی دیکھنا نہ بھولیے گا۔ آپ کو ایسے ایسے حیران کن مناظر دکھائے جائیں گے جو آپ نے زندگی میں پہلے کبھی نہ دیکھے ہوں گے۔ یہ میرے چینل پر جو ہے وہ جا کر آپ ضرور وزٹ کریں، اور جو ویڈیو وہاں پر موجود ہیں اسپیشلی اس کروز شپ کے ٹور کے بارے میں وہ بھی ساری جا کر ضرور دیکھیں۔ کہ میری جو ویڈیو ہوتی ہیں وہ زیادہ تر کافی معلومات کے بارے میں بھی ہوتی ہیں، آپ کو ڈیفرنٹ جو کنٹریز ہوتے ہیں، ڈیفرنٹ جگہ ہوتی ہے وہاں کے آپ کو جو ہے وہ ڈیفرنٹ مناظر بھی دیکھنے کو ملتے ہیں، اور اس کنٹری اور اس سٹی کے بارے میں جو ہے وہ انفارمیشن بھی ملتی ہے۔ اور ایک اور بات کہ آپ جب بھی جو ہے وہ کہیں پر ٹریول کرنا ہو تو آپ ہمیشہ کروز شپ کو جو ہے وہ چوز کریں۔ یہ دیکھیں اس کی اسٹیئرس کا ڈیزائن اتنا پیارا ہے کہ جیسے لگ رہا ہے کہ کوئی ہیرے ہیں، اور اتنے پیارا اور خوبصورت انداز سے اس شپ کو جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ آپ اس کا لے آؤٹ چیک کریں، آپ یقین کریں کہ میں جس چیز کو بھی دیکھتا ہوں اپنی نظریں وہاں سے نہیں ہٹا پاتا، اتنا خوبصورت اور پیارے مناظر جو ہیں وہ اس شپ کے ہیں۔ ہاں تو میں یہ بتا رہا تھا کہ جو ہے کروز شپ پر ہمیشہ سفر کریں، اس سے جو ہے وہ آپ ہر ایک جگہ کا جو ہے وہ ٹور کر سکیں گے۔ اور حالانکہ جو پلین ہے وہ تو اگر آپ پلین سے جائیں تو وہ آپ کو جو ہے وہ آپ نے ہوا میں رہنا ہوتا ہے، آپ کچھ دیکھ بھی نہیں سکتے، لیکن اس کا جو ہے وہ فائدہ یہ ہے کہ آپ کو ایک ایک ڈیفرنٹ کنٹری، ڈیفرنٹ جزیرے جو ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو یہاں پر ملتے ہیں۔ اور میں بھی اس کروز شپ کے دوران جو ہے جیسے ہی ہر کنٹری میں جاتا ہوں جس میں بھی، اور ہر ایک کا کلچر جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے، ہر ایک کا جو ہے وہ کنٹری ڈیفرنٹ ہے، ان کے لوگوں کے جو ڈریس ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں، آپ یقین کریں کہ کافی انفارمیشن جو ہے وہ ملتی ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی، تو کائنڈلی جو بھی میرے چینل پر نئے آتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیا کریں، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اور تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی چینل۔